नमस्कार। हम देखेंगे गुरुवार के दिन जन्मे हुए जातकों का स्वभाव। तो उससे पहले देखेंगे उनका लकी नंबर है 4, उनका लकी कलर है पीला और उनका लकी वार है मंगलवार और खुद गुरुवार। गुरुवार ये सप्ताह में 5वां दिन है। गुरुवार ये स्वामी देवता देवगुरु बृहस्पति का दिन माना गया है। तो इस दिन जन्मे हुए जो भी जातक है वो बृहस्पति ग्रह के प्रभाव के अंदर आते हैं। गुरुवार को जन्मे हुए लोग बहुत ही बुद्धिमान और साहसी होते हैं। ये लोग कौन सी भी मुश्किल का सामना बहुत साहस से और समझदारी से करते हैं। इस दिन जन्मे हुए लोग बहुत जल्दी लोगों से बहुत जल्दी प्रभावित हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनका व्यवहार अच्छा होने के कारण से ही उनके दोस्त बहुत होते हैं और उनके प्रति वो बहुत समर्पित भी रहते हैं। गुरुवार के दिन जन्मे हुए लोगों का कद सामान्य होता है, साफ रंग होता है और दिखने में वो बहुत आकर्षित होते हैं। इन दिन जन्मे हुए जातक जीवन में हमेशा बड़े उत्साह के साथ रहते हैं। वो लोग कल परसों की बात छोड़कर आज में भरोसा करने वाले होते हैं, खुशमिजाजी होते हैं गुरुवार को जन्मे हुए जातक। और इन गुरुवार के दिन में जन्मी हुई स्त्रियां मानवता और ईश्वर के प्रति बहुत आस्थावान होती है। ये स्त्रियां वो नए विचारों वाली होती है, पुराने विचारों वाली भी कई स्त्रियां होती है, धार्मिक प्रवृत्ति वाली होती है। उसके कारण वो किसी के लिए बुरा नहीं सोचती, किसी को धोखा नहीं देते। ये जो लोग होते हैं कभी किसी दूसरे का हक नहीं मारते, बल्कि दूसरों को मदद करते हैं। गुरुवार के दिन जन्मे हुए जातक धनी, हर रूप से सक्षम एवं अच्छा भविष्य साथ लेकर चलने वाले होते हैं। लेकिन कई बार वो थोड़े से लालची भी होते हैं और केवल अपने बारे में सोचने वाले भी होते हैं। किंतु समय के साथ इस प्रकार का दिमाग इस्तेमाल करना कैसा करना ये अच्छे से वो जानते हैं। गुरुवार को जन्मे हुए लोग बहुत बुद्धिमान होते हैं, इसलिए वो लोग रोजगार क्षेत्र में बहुत जल्दी सफलता प्राप्त करते हैं। तो गुरुवार के दिन जन्मे हुए जातकों का करियर धार्मिक क्षेत्र में धर्मगुरु, राजनीति, पत्रकार, लेखक, प्रकाशक, न्यायाधीश ऐसे जगह में वो बहुत जल्दी सफलता प्राप्त करते हैं। गुरुवार को जन्मे हुए जातक अधिकतर इन्हीं क्षेत्रों में जल्दी सफलता प्राप्त करते हैं और कौन से भी क्षेत्र में अगर वो हो तो वो उनके आकर्षित स्वभाव से अच्छे स्थान पर पहुंच सकते हैं। गुरुवार के दिन जन्मे हुए लोग प्यार के प्रति थोड़ा सोच समझकर फैसला लेते हैं। ये लोग जिससे भी प्यार करते हैं उसका साथ हमेशा निभाते हैं। इस दिन जन्मे हुए लोग वैवाहिक जीवन में बहुत अच्छा व्यतीत करते हैं वैवाहिक जीवन, और उनको जीवन साथी भी अच्छा मिलता है। गुरुवार को जन्मी स्त्रियां सभ्य और शालीन होती है और साथी के प्रति उनकी आशा बहुत रहती है, आशा रखती है वो। कई बार इस दिन जन्मी हुई स्त्रियां जल्दबाजी में शादी का फैसला ले लेती है, जिसके वजह से उन्हें पछताना भी पड़ता है। गुरुवार के दिन जन्मे हुए लोगों को थोड़ा सा लीवर का प्रॉब्लम, हार्ट का प्रॉब्लम, खून की कमी के बारे में और कमज़ोरी, मोटापा, ये ऐसी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। तो ये है गुरुवार को जन्मे हुए जातकों का स्वभाव। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।